सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे और क्या सेटिंग्स को सेटअप करना रहेगा जिससे आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ठीक है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके स्मार्टफोन में आवाज़ से रिलेटेड, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपने डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करिए। हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए, या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो सेकंड आपको जाना है आपके डिवाइस की सेटिंग्स पे, एंड यहाँ पे हमें रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। हर एक स्मार्टफोन में आपको ये ऑप्शन मिलेगा। अब हो सकता है कि कहीं कहीं पे आपको देखने को मिले। अगर ढूंढने में दिक्कत जाती है तो आप लोग सर्च बार पे क्लिक करें रीसेट, आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। और जो पहला ऑप्शन है रीसेट सेटिंग्स का, सिंपल हम इस पर क्लिक करेंगे और आपको अपने स्मार्टफोन की जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है। सिंपल आपको अपने स्मार्टफोन की सेटिंग्स को रीसेट करना है। और इसमें बेसिकली होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम्स आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ओके। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको इन मेथड्स का यूज़ करना है, देन आप अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। ओके। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।